ये पानी अनाजों पर नहीं बल्कि किसानों की मेहनत पसीने पर बरस रहा है। दमोह में बदइंतजामी का आलम यह है कि एक बारिश में लाखों टन अनाज पानी की भेंट चढ़ गया। मंडी में अनाज रखने की जगह इतनी कम है कि किसानों को खुले आसमान के नीचे बोरियां रखनी पड़ी, लेकिन आसमानी मार से इन्हें कौन बचाए। 4 जून से ही किसान फसल तुलाई के इंतजार में बैठे हैं, लेकिन मंडी का रवैया टाल मटोल भरा है। 4 तारीख के सुबह 7 बजे आ गए तो ने हमें 7 तारीख को 7 तारीख तक बारदाना नहीं मिला और रात में 11 बजे बारदाना मिला, रुपयों के द्वारा मिला। कल कलेक्टर साहब भी निर्देश दे गए थे एसडीएम साहब के लिए और यहाँ के मंडी के अधिकारियों के लिए कि जो यहाँ खुले में अनाज पड़ा है इनका बारदाना और इनकी तुलाई कराई जाए। उसके बावजूद भी हम लोग कल पूरे दिन प्रयासरत रहे, फिर भी नहीं हम लोगों को बारदाना मिला। जिनकी फसल बारिश में बर्बाद हुई वो तो बुरी तरह परेशान है, लेकिन जिनकी नहीं हुई उन्हें ये चिंता खाई जा रही है कि अगर मौसम ने करवट बदली तो क्या होगा। 4 तारीख को आए थे माल लेके, तो 4 तारीख से उन समिति वालों में भी नाम लिखा मेरा और तहसीलदार ने भी नाम लिखा और उसके बाद हम लोगों का नाम तक नहीं बोला और आज पानी से मेरा अनाज खराब हो गया, चना पूरा। मंडी खस्ताहाल है और किसान बेहाल, लेकिन प्रशासन पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। उनका कहना है कि बारिश से किसानों को कोई खास नुकसान नहीं हुआ। तेज हवादार पहले धूल भरी आंधी चली, आंधी चलने के बाद हल्की फुहार वाली बारिश चली जो लगभग 3-4 मिनट 2 टुकड़ों में आई। चूँकि बारिश के बाद तत्काल बाद खुल गया और धूप भी निकल आई, तो इससे विशेष नुकसान की क्षति नहीं हुई। मामला सिर्फ दमोह तक ही सीमित नहीं है, बल्कि बीते दिनों नरसिंहपुर और छिंदवाड़ा में भी ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला। अफसरशाही का आलम यह है कि सबकी आंखों पर पट्टियां बंधी है और उन्हें कुछ भी नहीं दिख रहा। दमोह से पंकज गुप्ता के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, हिंद किसान। व्हाट्सएप पर हिंद किसान वेब चैनल देखने के लिए 7683020370 पर मिस्ड कॉल दें या यस लिखकर व्हाट्सएप करें।